शाम के बजे हैं 4:30। दोनों देवरानी जेठानियां लग गई है तैयारी में, क्योंकि आज हमें बनाना है रबड़ी वाला घेवर। तो यहाँ पर चढ़ा दी है कढ़ाई, डाल दिया है दूध और निकाल दी है रबड़ी। ये देख रही है रबड़ी बनकर हो गई है तैयार और इसको एक बर्तन में निकाल देते हैं। अभी तुरंत इस पर रख देते हैं चाशनी पकने के लिए। तो डाल दिया है, फिर से पानी रख दिया कढ़ाई। अब डाल देते हैं इसमें शुगर। तो ये डाल दिया है हमने 2.5 किलो शुगर। और यहाँ पर ये देखिए घेवर है 2 किलो और 3 छत्ते हैं बड़े बड़े। तो चाशनी बनाने के बाद में ये रख लिया था हमने घेवर, इसको पागना शुरू कर दिया है। और अभी इसके ऊपर कुछ देर बाद ही मलाई लपेटना शुरू कर देंगे, एक एक करके